हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी में उपयोग की जाने वाली एक सिरप के बारे में, जो अस्थाकांड DX 5 mg, 2 mg और 50 mg सिरप के बारे में, जो मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड का ब्रांड है, जिसमें फिनाइलेफ्रिन, क्लोरोफेनार्मिन और डेक्सामेथोसेन है, जो OTC का ब्रांड है, जिसके लिए डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं होती है। अस्थाकांड एलर्जी, सामान्य सर्दी, फ्लू या अन्य सांस की बीमारियों जैसे साइनसाइटिस और ब्रोंकाइटिस के कारण होने वाली भरी हुई नाक, साइनस और कान के लक्षणों का इलाज करने में मदद करता है। यह सिरप नाक और कान में सूजन को कम करके काम करता है। यह सांस लेने आसान बनाता है और किसी भी असुविधा को कम करता है। डॉक्टर से परामर्श करें यदि आप किसी भी और समस्या से पीड़ित हैं तो। और जैसे ब्लड वेसल्स की समस्या या डायबिटीज़ या ओवर एक्टिव थायराइड, हाई ब्लड प्रेशर या मूड डिसऑर्डर या आई प्रॉब्लम में कोई बीमारी हो तो आपको डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेके तब इस दवा का उपयोग करना चाहिए, वरना आप इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। डॉक्टर की सलाह के बाद बच्चे भी इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। दवा को अपनी खुराक या आवृत्ति में वृद्धि ना करें। इस दवा का अनुचित उपयोग आपको गंभीर नुकसान पहुंचा सकता है। अस्थाकांड DX के इस्तेमाल जो है वो सूख ड्राई कफ में, ठंड महसूस होने में, छींकना, आँख में पानी आना और फ्लू में यूज किया जाता है। अस्थाकांड DX जो है उसके कुछ जो कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, जिसमें हाइपर सेंसिटिविटी। अस्थाकांड DX सिरप के साइड इफ़ेक्ट में देखें तो डायरिया, ड्राई माउथ, डिजनेस और नोजिया, वोमिटिंग और हेडेक होता है। अस्थाकांड DX सिरप से जुड़ी कुछ मुख्य बातें हैं, जिसमें शराब का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर उपयोग करें। अगर आप शराब पीते हो तो इस दवा का उपयोग ना करें। इस दवा का उपयोग करने से पहले गर्भावस्था में भी महिलाओं को डॉक्टर का परामर्श लेना चाहिए। बाकी यह गर्भावस्था में यूज नहीं किया जाता है। वाहन चलाते समय या हैवी मशीनरी चलाते समय भी सावधानी बरतनी चाहिए और इसको यूज करते समय इस वाहन ना चलाएं। किडनी फंक्शन अगर गंभीर बिगड़ा हुआ किडनी डिसफंक्शन के साथ रोगियों में इसकी सावधानी बरतना चाहिए। अब बात करते हैं कि इसके कौन कौन से ऑप्शन हैं जो अल्टरनेट हैं, आपको मार्केट में मिल जाएंगे। तो डेंटिस DX सिरप है जो ड्यू ड्रॉप लैब का है, और फेनरॉक्स DX है जो कैंट्रैक्ट लेबोरेटरीज का ब्रांड है, और रिथमैक्स DX सिरप है जो निप्पॉन का ब्रांड है, और कैपडी कैपलर हेल्थ केयर का है, और बेस्टो कप सिरप है जो बेस्टोकैम का है, और ZX प्लस सिरप है जो वोकार्ड लिमिटेड का है। तो ये कुछ अल्टरनेट हैं जो आपको मार्केट में मिल जाएंगे। आप जानते हैं कि इसके डोज में क्या है। तो दवा का डोज अगर आप भूल जाते हैं या मिस डोज हो जाता है तो छूटी हुई डोज को छोड़ दी जाती है और अगली डोज के समय डोज को लें। अधिक मात्रा में डोज ना लें, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा उनिंदापन होता है कि आपको आलस आने लगे, कपकपी होने लगे। आप जानते हैं कि अस्थाकांड DX कैसे काम करता है। यह एक अल्फा-1 एड्रेनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट है जो कि फेनाइलथाइलमाइन वर्ग से संबंधित है, जो नाक के निःशब्दता के रूप में काम करता है या कान और नाक में ब्लड वेसल्स की सूजन को कम करके काम करता है, जिससे असुविधा से काफ़ी राहत मिलती है। तंत्रिका तंत्र और आपके मस्तिष्क के उस हिस्से को दबाकर डीकंजेस्टेड के रूप में भी काम करता है जो खांसी के लिए जिम्मेदार है। अब इसके इंट्रैक्शन के बारे में जानें तो यह दवा एंटी डिप्रेसेंट, खांसी और ठंड की दवाओं और जैसे डाइज़ेपाम, डिगॉक्सिन या हेलोपेरिडोल के साथ इंटरेक्शन करता है। और अस्थाकांड सिरप के बारे में जो अक्सर लोग पूछते हैं, तो अस्थाकांड सिरप गर्भावस्था में इस्तेमाल ना करें और इसको उपयोग करने से पहले वाहन ना चलाएं। तो आशा करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें और कमेंट में लिखें कि अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।